बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SSER इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में खुशामदीद जी। आज हमारे पास अचानक ये LED आई है जी, LED टेलीविज़न। तो इसको देखते हैं जी क्या फ़ॉल्ट है और इसको कैसे रिपेयर करना है, फिर आपको दिखाते हैं जी। तो अभी इसको प्लग इन करते हैं 220 वोल्ट में, तो फिर आपको दिखाते हैं क्या उसका फ़ॉल्ट है। LED को हमने 220 वोल्ट में लगा दिया है जी। तो अभी आपको दिखाते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है। तो इसको करते हैं रिमोट से ऑन LED को जी। हमने ऑन कर दिया जी। देखें जी, इसके कलर हैं जो वो सही नहीं आ रहे। आपको नज़र आ होगा कि इमेज बन तो रही है लेकिन सही नहीं बन रही। तो कलर जो गुले मिले से हैं, गुले मिले से बिल्कुल ओके इमेज नहीं बन रहा जी। ये आपको देखें कलर कैसे हैं, इसके कलर ठीक नहीं आ रहे जी। और जो इमेज है वो मध्यम मध्यम सा है, मध्यम मध्यम सा इमेज आ रहा है जी। और कोई भी चीज़ वो वादे नज़र नहीं आ रही। कलर जो हैं वो गोल मिल से गए हैं आपस में। तो इसको खोलते हैं फिर खोल के देखते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है और इसको कैसे रिपेयर करना है। ये देखिए जी, हमने इसका इनपुट मेन्यू निकाला हुआ है लेकिन उस पर भी कलर को ठीक नहीं आ रहा है। जो टीवी के ऑप्शन है, तो ये देखें उसका लोगो तो आ रहा है लेकिन वो बिल्कुल दिख नहीं रहा। वो जो कलर होते हैं इसके कलर नहीं आ रहे जी। तो इसको खोल के भी देखते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है। तो इसमें हमने जी SD कार्ड लगाया है, तो इसको चला के देखते हैं जी। ये देखें जी, आपको चेहरे नज़र आ रहे होंगे जैसे नेगेटिव होता है। ये देखें जी, आपको नज़र आ रहा होगा जी, इसमें चेहरे बिल्कुल ऐसे नज़र आ रहे हैं जी जिस तरह नेगेटिव होती है जी। बिल्कुल नेगेटिव हो गई है जी तस्वीर इसकी, एक नेगेटिव की तरह तस्वीर नज़र आ रही है। तो इस LED को देखते हैं जी क्या फ़ॉल्ट हुआ है। तस्वीर बिल्कुल नेगेटिव तरह नज़र आ रही है इसकी। तो अभी आपको दिखाते हैं जी खोल कर, तो इसको कैसे रिपेयर करते हैं। LED को हमने खोल लिया है जी। तो अब आपको दिखाते हैं जी। अब इसके पैनल के जो नट है वो भी खोलते हैं जी, फिर आपको दिखाते हैं। इस तरफ भी नट लगा है जी, ये भी खोलते हैं। अब पैनल को आस्ते से उठाते हैं जी। पैनल को उठाते वक्त ख्याल से उठाएं जी, क्योंकि इसमें LVDS जैक भी लगा होता है। तो
इस LVDS जैक को उतार लें। ये हमने उतार लिया जी LVDS जैक इसका। जी इन्वर्टर जैक भी उतार लें इसका और पैनल को कर दें साइड पे। जी हमने इसका LVDS जैक उतार दिया जी। तो सबसे पहले हम इसको ऑन करते हैं जी। तो इधर चेक करेंगे इनके जो LVDS जैक के हैं पॉइंट, इस पे वोल्टेज चेक करेंगे जी, क्योंकि यहाँ से भी कोई ना कोई फॉल्ट हो सकता है। इस LED में जो बोर्ड लगा हुआ है जो है TR 8501 वाला, हमने देखें जी आपको नज़ारा होगा, 8501 वाला बोर्ड है जी, चाइना यूनिवर्सल बोर्ड है। तो जो इस तरह का जो प्रॉब्लम होती है ज़्यादातर LVD से जैक की वजह से होती है जी। जो जैक LVD से ख़राब होता है इसकी वजह से होती है ज़्यादातर प्रॉब्लम कॉमन जो होती है। तो बाद का ड्राई सोल्डरिंग की वजह से ये जो पॉइंट होते हैं LVDS के, इनका भी लूजिंग वगैरह आ जाती है। तो इसको ऐसे इस तरह उंगली से हिला के देख सकते हैं आप कि कोई जो LVDS का पिन है वो लूज़ तो नहीं है सर्किट में। ज़रा तसल्ली के लिए आप नीचे से खोल के भी देख सकते हैं इसको। तो ज़्यादातर प्रॉब्लम तो LVDS जैक की होती है जी। तब इसको हम जैक को चेंज करेंगे जी। ये है जी इसका LVDS जैक और ये है ये नया LVDS जैक। तो अब इसको जैक को चेंज करेंगे सबसे पहले। तो इसमें उन्होंने ये एक तार लगाई हुई है अलग से वोल्टेज के लिए, इधर से वोल्टेज नहीं दी हुई है पैनल को, मेन बोर्ड से वोल्टेज दिए हुए हैं जी। तो जहाँ पर उन्होंने जो है इसका जोड़ लगाया हुआ है, तो इसको उतार के अब हम इस टेप को यहाँ से उतारते हैं जी। ये 3 तारें होती हैं जी, रेड वाली, वोल्टेज वाली। तो ये देखो तीनों उन्होंने कनेक्ट की हुई हैं इससे, ये यहाँ से कट करके। तो इसको उतार लेंगे जी। जी हमने उतार ली तार। तो इस तरह हम इस नए जो LVDS जैक है इसको भी यहाँ से कट कर लेंगे। इन तीनों तारों को कट करेंगे जी यहाँ से। कट करने के बाद हम उसी तरह से इन तारों का जोड़ लगा देंगे। ये तारें हमने काट ली हैं जी। काटने के बाद इसको छील लें।
इन तीनों तारों को हम जी यहाँ पर इकट्ठा कर देंगे, जोड़ देंगे जी। तो जोड़ने के बाद ये जो वोल्टेज वाली तार है जी, पैनल के वोल्टेज जाते हैं इधर से, तो ये यहाँ पर हम इनपुट कर देंगे, इसका के साथ जोड़ लगाएंगे जी। इसको जोड़ लगा के अब हम इस पर टेप कर देंगे जी, ताकि वो शॉर्ट ना हो। अब हम इस पर टेप लगा देंगे जी, ताकि कोई शॉर्टेज ना हो इसमें। अच्छी तरह से टेप लगा दें इस पर। तो जिस तरह के फॉल्ट, ये डिस्टॉर्शन होती है पैनल में, शॉर्टेज हो रही होती है, तस्वीर जो कहाँ पर ही होती है जी, कलर चेंज हो जाते हैं, कलर गोल मिल जाते हैं, पिक्चर मध्यम हो जाती है, तो ज़्यादातर जो फॉल्ट होता है जी इसी जैक का होता है। ये एलवीएस जैक है जी, तब इसको हम लगाते हैं जी दोबारा। तो अब एलवीएस जैक को लगाने का तरीका है जी, आपको नज़र आ रहा होगा कि इस पैनल पे जो है बोर्ड है, यहाँ पे एक निशान लगा हुआ है तीर का, ये देखें। तो ये इसकी जो रेड वायर होती हैं जी, ये हमने इस तरफ लगानी होती है। इस तरफ वोल्टेज होते हैं ये पैनल के, तो इस पैनल के वोल्टेज जो हमने कट कर दिए हैं इधर नहीं है, तो क्योंकि यहाँ से हमने वोल्टेज दिए हुए हैं 3.3 वोल्टेज, इधर से गए हुए हैं इस पैनल को। तो अब हम इस पैनल को लगाते हैं जी। तो ये रहा है मेरा पैनल। तो अब पैनल में हम लगाते हैं जी एलवीएस जैक को। जैक को हमने लगा दिया है जी एलवीएस को। तो अब हमें जिसके इन्वर्टर वाली है जी, ये भी लगाते हैं इसका जैक। ये हमने लगा दिया जी। तो अब इसको ऑन करके देखते हैं जी। लो जी, ये एलसीडी जो जिसकी नेगेटिव पिक्चर आ रही थी, हमने एलवीएस जैक को बदला है जी, और इसकी पिक्चर बिल्कुल ठीक हो गई जी इंशाल्लाह। ये देखें जी, बिल्कुल रियल और साफ और ठीक पिक्चर आ रही है जी इसकी। तो इसमें जो फॉल्ट था वो एलवीएस का था जी। एलवीएस जैक का जो ख़राब हो जाए तो इसकी वजह से पिक्चर जो नेगेटिव आती है जी। तो इसकी वीडियो बिल्कुल ठीक हो चुकी है जी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करें, और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।